बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जावेद इकबाल है। मैं मियाँ वाली से बिलोंग करता हूँ और मैं तकरीबन कम अज़ कम पौने 2 साल से ये शटीका के मर्ज़ में मुब्तला हूँ। और कमो बेश मैंने कोई नैरो सर्जन तकरीबन इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर हर जगह से इलाज कराया है, लेकिन मुझे कहीं से कोई फ़र्क नहीं आया। और मैंने यूट्यूब से ही ये वीडियो देखी है डॉक्टर साहब की, और फिर मैं इधर आया हूँ। कल मैंने अब 6 सेशन कराए हैं और मुझे तकरीबन 100% ही मैं बेहतर फील कर रहा हूँ। बाकी आप लोग भी जिस किसी को ये छठी का मसला है, इधर ज़रूर विज़िट करें। और इसमें परहेज़ जो डॉक्टर साहब ने बताया वो बहुत ही ज़रूरी है, उसके बग़ैर तो ये इलाज नामुमकिन ही है। फिर आना भी फजूल ही है एक किस्म का। लेकिन माशाल्लाह बहुत अच्छा तरीका इलाज है। फ़र्स्ट टाइम मैं इधर आया हूँ और अब तकरीबन माशाल्लाह मैं अपने आप को सेहतयाब ही मुकम्मल फिट महसूस कर रहा हूँ। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।